गया ये। आए हैं बटुक भैरव दर्शन करने के लिए जो कामाख्या के पास है। यहाँ भीड़ देख सकते हैं, कितनी लंबी लाइन लगी हुई है। पूरा यहाँ पे श्रृंगार है, हरियाली श्रृंगार है, और श्रृंगार तो यहाँ हमेशा ही होता रहता है। देख सकते हैं आप कितनी ज़्यादा लंबी लाइन है और कितनी भीड़ है। अब लाइन में खड़ा होना पड़ेगा और दर्शन करना है तो इतना तो करना ही पड़ेगा। मेरे पीछे धूप लग लाइट्स आ रही है, तो चलते हैं दर्शन करते हैं। अभी भीड़ तो बहुत ही ज़्यादा है, लेकिन दर्शन करना है तो इतना तो सहना ही पड़ेगा। तो हम भी सहेंगे और बाबा के दर्शन पा के रहेंगे। तो चलिए चलते हैं और आपको दर्शन करवाते हैं। तो हम मंदिर के बहुत नज़दीक पहुंच चुके हैं और आप सोचते हैं ये बटुक भैरव मंदिर, ये मंदिर कैसा है। तो हमारे वाराणसी में शंकर भगवान के 7 अवतार है। 7 अवतारों में से ये एक नाम बटुक भैरव मंदिर का भी है और ये बहुत बड़ा टेम्पल है हमारे बनारस का। और रविवार को यहाँ दर्शन करना अति शुभ मानते हैं। रविवार को दर्शन यहाँ पर होता है और आज तो यहाँ पर जल विहार श्रृंगार हो रहा है। और ये कितना ज़्यादा अच्छा देख सकते हैं कि हो रहा है, कितनी लंबी लाइन यहाँ लगी हुई है। लाइन खत्म कहाँ होगी समझ में ही नहीं आ रहा है। तो देखिए हम बहुत आगे पहुंच चुके हैं, एकदम मेन गेट के पास आ चुके हैं। एक सज्जन ने हमको यहाँ अनुमति दे दी अपने पास लाइन में खड़े होने की, जिसकी वजह से हम बिल्कुल नज़दीक यहाँ पर आ चुके हैं। और आखिर में लाइन में लग कर के हमें दर्शन पाने का मौका मिल ही गया। जय हो बटुक भैरव बाबा की जय। राधे राधे। कुछ बोलना चाहेंगे आप? कैसा लग रहा है आपको? हम तो सोचे नहीं थे ना कि हम लोग जल्दी आ पाएंगे। हम लोग आ ही गए और इतनी जल्दी। और यहाँ पर आप वॉल की डेकोरेशन देख सकते हैं, कितनी ज़्यादा अच्छी लग रही है। एक एक चीज़ को कितना अच्छा सजाया गया हुआ है। चलते हैं अंदर और दिखाते हैं आपको कितना ज़्यादा सुंदर श्रृंगार है, जल श्रृंगार हुआ है। और काफ़ी दिनों सालों बाद हम यहाँ पे आ रहे हैं। बटुक भैरव मंदिर है ये, मतलब सब वहीं पे आए हुए हैं। कामाख्या माँ का मंदिर है, ये पास में ही है। और मेरी आवाज़ सुनाई नहीं पड़ रही होगी आपकी, बहुत ज़्यादा वॉइस हो रही है। आप कहाँ से आए हैं? आप ये मकान, अच्छी मकान है पास के। अच्छा, तो चलते हैं अंदर और आपको दिखाते हैं कि अंदर सजावट कैसी की गई हुई है। तो आप देख सकते हैं पूरे फ्रूट्स रंगे हुए हैं, केला, सेब, अनार, अमरूद, जाने क्या क्या। और अंदर पूरा हरियाली श्रृंगार किया गया हुआ है। पूरी बर्फ़ की सिल्ली लगाई गई है ज़मीन पर और एकदम हर जगह एग्जॉस्ट फैन लगे हुए हैं, कूलर लगे हुए हैं। इतना ज़्यादा अच्छा, इतना मनोरम दृश्य था कि शब्दों में बयान करना बहुत ही मुश्किल है। बहुत ही सुंदर ये देख के लग रहा था, एकदम चिल्ड, एकदम कूल कूल। और ये बहुत ही, इतनी भीड़ भाड़ में भी बहुत ही अच्छा लग रहा था। और यहाँ देखिए, यहाँ लगवाए गए हैं बड़े बड़े कूलर। एकदम चिल्ड वाली हवा चल रही थी, इतना ज़्यादा अच्छा लग रहा था। देखिए भीड़ कितनी ज़्यादा है ना, पर बिल्कुल भी किसी कोई दिक्कत नहीं हो रही थी। सबके लिए रूल एक बराबर, चाहे कोई पास से आए चाहे कोई दूर से हो, लेकिन उसको लाइन पार करके ही आना है। हमारी किस्मत थोड़ी अच्छी थी कि हमको एक भले आदमी ने अपने ही लाइन में आगे खड़ा करा दिया कि आप लोग आ जाइए। और ये रेड लाइट कितनी अच्छी लग रही है ना। सभी लोग एकदम आराम से दर्शन कर रहे, किसी को कोई दिक्कत हो ही नहीं रही थी। तो आप सभी बोल दीजिए एक बार प्रेम से हर हर महादेव, हर हर महादेव। और हम मंदिर के बिल्कुल नज़दीक पहुंच चुके हैं। और आगे बढ़ते हुए अब देखिए मंदिर के बहुत नज़दीक पहुंच चुके हैं हम। और डेकोरेशन देखिए आप सब, कितनी ज़्यादा अच्छी लग रही है ना, कितनी अच्छी लग रही है। पूरे एकदम मतलब पूरा हरा भरा श्रृंगार करवाया गया था, पूरी हरियाली श्रृंगार करवाई गई थी। सावन के महीने में तो ये पूजा होती ही होती है,
पर इस बार दूसरी बारी पूजा करवाई गई थी। कितनी बड़ी बात है हम लोगों के लिए कि इस पावन मौके पे मैं भी वहाँ मौजूद थी। मैंने सावन में ये मौका मिस कर दिया था, पर आज मुझे ये मौका हाथ लगा और दर्शन मैंने किया। और यहाँ आप देख सकते हैं बाबा को जल श्रृंगार करवाया जा रहा है। कितनी सुंदर सजावट है, कितना प्यार डेकोरेशन है ना। और अभी भीड़ की संख्या जितनी देर होती जाएगी ना उतना ही भीड़ बढ़ता जाएगा। शाम के 6 बजे जब हम लोग इस मंदिर के अंदर आए थे और भीड़ को देखिए अभी भी कमी नहीं आई हुई है। और यहाँ देखिए यहाँ पर शिवलिंग पर कितना अच्छे से जल चढ़ाया जा रहा है। वाह भाई, क्या डेकोरेशन है, क्या कहने, कितनी ज़्यादा अच्छा और कितना सुंदर मनोरम दृश्य लग रहा है। पूरे मंदिर को ही डेकोरेशन किया गया है, हर जगह हरियाली श्रृंगार की गई हुई है। नज़रें हट नहीं रही थी, इतना सुंदर दृश्य था। तो मत्था टेकते हुए अंदर हम बढ़ते जा रहे हैं। और ये भी जल पैर में लग रहा था ना, चिल्ड एकदम कूल इतना अच्छा लग रहा था कि बड़ा ही मज़ा आ रहा था भाई दर्शन करने में। तो यहाँ देखिए पूरे मंदिर परिसर को ही पूरे फ्रूट्स सजाया गया हुआ था। और ये जब फ्रूट्स बाद में सबको प्रसाद के रूप में बांटा भी जाता है। तो बाबा के नज़दीक बिल्कुल पहुंच चुके हैं। और ये बेले की खुशबू इतनी ज़्यादा अच्छी लग रही थी ना, माला फूल की खुशबू, पूरे बेले की सुगंधित खुशबू पूरे माहौल को ही एकदम महका दी थी। तो यहाँ देखिए दर्शन कर सकते हैं आप लोग बटुक भैरव बाबा के। तो ये देखिए बिल्कुल छवि सामने ही दिखाई दे रही होगी आप लोगों को। तो बोलिए बटुक भैरव बाबा की जय। बाबा को अनेक प्रकार के भोग भी चढ़ाए जाते हैं आज के दिन। जब दर्शन करना मैंने यहाँ पर शुरू किया हुआ था पहली बार, तो मैंने क्या देखा था, टॉफ़ी, बिस्कुट, नमकीन, मांस, मदिरा सब कुछ चढ़ाया जाता है यहाँ पर। तो मैं देख करके हैरान हो गई थी कि अरे ये क्या। पर मुझे यहाँ बताया गया कि नहीं, बाबा को यहाँ पर सभी प्रकार के भोग लगाए जाते हैं, सभी प्रकार के भोग चढ़ाए जाते हैं। तो बटुक भैरव मंदिर के पास ही माता रानी का मंदिर भी है, माता कामाक्षा का। तो आप जब भी बनारस में आइए कामाक्षा माता का दर्शन जरूर कर लीजिएगा। और यहाँ देखिए प्रसाद मिल रहा है, हम लोग को प्रसाद लेते हुए अब हम बाहर निकल रहे हैं। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा। और अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिएगा। इसी के साथ बाय, गुड नाइट।